जो हदीय अंजाम पेश कर रही थी। अब मैं अपने मुकर्रर को बुलाने से पहले जिनकी जिस शख्सियत को मैं दावत दे खिताब देना चाहूँगा उनकी नज़र मैं पेश करता हूँ कि दिल वाले सरफरोश हुआ करते हैं, दिल वाले सरफरोश हुआ करते हैं, हकीकतों की आगोश हुआ करते हैं, मेरी चुप से परेशान न हुआ कर, गहरे समंदर अक्सर खामोश हुआ करते हैं। आप सबकी तालियों की गूंज में जनाब उस्ताद उस्तादा जफर खान तोहीद साहब, जनाब जफर खान तोहीद साहब। Respected Judge Mr. C.S. Jasun Shah Sahib, my dearest fellow ladies and gentlemen, and my brother who is making this video. First of all, I would like to congratulate to the President Mr. Kaur, as well as the worthy session judge sahab and the entire judiciary, especially to the Honorable Supreme Court, who directed to the different boards to arrange this kind of bar vocational program. And certainly it is good for the young lawyers, and certainly it's also better for the even seniors as well. The reason is that the moment we start educating to the other, it means that we also get education and we improve our knowledge as well. My dearest fellows, I got large questions from Punjab University Lahore when it was the late 80s. I was studying in Punjab University. I still remember one teacher when he delivered the first lecture. I was a young guy like you. When he delivered the first lecture, at that time, the students were allowed to appear in the law examination in Urdu as well. So, the teacher was also advocate Supreme Court. So, he rightly advised us on a first day. Judge sir, he said, okay, remember, never appear in the exam in Urdu. This is a conspiracy of the richest people against the poor people. English is our official language. I've been in the whole world almost. Been in America, Italy, France, Germany. Even we have got home in UK, Little King. The doctors and the engineers, lawyers, they're always successful in abroad. The reason is that they can better understand English, and now English is being adopted as an international language. A few months back, my one director was saying, he's residing in Spain, he is saying, when I settled in Spain, in Barcelona, the English was not being tutored to any person who is Spanish, but right now it is mandatory for the boys to learn English. So firstly, before coming to our that topic, firstly I will humbly request you, and I will English take it to baat kare chale Urdu aur Angrezi ki baat karte hain adan
सर चल दे जलते कहीं ना ये हमारी दूसरी दुकान है माई मदर टंग इज लाइक ही मैं तुम्हें सारी जबानें बोल देता हूँ सिंधी भी पश्तो भी थैंक यू। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि यूके के अंदर जैसा जो हमारे डॉक्टर्स इंडिया के और पाकिस्तान के जो हैं वो एज कंपेयर टू दी फ्रेंच इटालियन स्पेनिश पोर्चुगीज स्विस एंड द इंटायर यूरोप उनसे ज़्यादा बेहतर इंडियन और पाकिस्तानी को मिलता है डॉक्टर्स बींग डॉक्टर्स बींग इंजीनियर। द रीज़न इज ओनली दैट कि हमारी जो जबान है वो अंग्रेजी है। स्टिल रिमेंबर मैं अमेरिका में जब 93 में पहली दफ़ा गया तो मैं बाल कटवा रहा था, बड़े बड़े बाल मैंने रखे हुए थे, तो मेरे छोटे भाई से बुरा पूछ रहा था कहता वो इसका उन्होंने कहा इसमें ब्रो तो उन्होंने कहा सीन है उन्होंने कहा ये कंट्रोल का 3-4 डेज बैक तो वो मैंने उससे पूछा मैंने कहा आई मेक इट क्वेरी अबाउट मी एंड व्हाई डोंट यू आस्क अ डायरेक्ट क्वेश्चन टू मी। तो ही स्टॉप ट्रेनिंग कैंची होते हफ्ते ची रह गई थी तो वो खड़ा थी कि देखने लग गया आपने जैसे वहां के तमाम फैसले अंग्रेजी में होते हैं, हाई कोर्ट के तमाम फैसले अंग्रेजी में होते हैं और सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसले अंग्रेजी में होते हैं, किताबें हमारी सारी अंग्रेजी में होती हैं। तो आई विल ब्रदरली एडवाइस यू टू थिंक टू स्टॉप थिंक इन इंग्लिश एंड डोंट वेस्ट योर टाइम इन द बार रूम। सिट इन द बार रूम आई हैव कप ऑफ टी आई हैव नेवर सिट इन द बार रूम आई ऑलवेज प्रेफर टू सिट इन माय ओन ऑफिस। बार इलेक्शन सर पे है ना तो मैं ग्रुप के चेयरमैन भी हूँ तो बेहतर यही है कि आप हम डब्बे की तरफ आते हैं अपने। आई रिक्वेस्टेड टू द प्रेजेंट डिस्ट्रिक्ट बार मिस्टर शाहिद अली हुदर साहब के आई वांट टू स्पीक ऑन अ बल्कि ही सजेस्टेड मी अ टॉपिक ऑफ द एक्सट्रैजुडिशियल कन्फेशन बट आई आस्क्ड हिम दैट इट्स बेटर दैट आई शुड टॉक ऑन सर्कमस्टेंशियल एविडेंस क्योंकि सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जो है वो ज़्यादा मैंने कहा मेरे लिए बेहतर होगा उसमें हम आइडेंटिफिकेशन रेट के ऊपर भी ये मर्डर केसेस की बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं बिल्कुल प्योर फौजदारी वकील हूँ सिविल केस आज तक किए हैं ना कभी पता है। एक बंदे ने मुझे दीवानी का केस देना शुरू किया ये होगा ये होगा ये होगा इस तरह ये होगा इस तरह होगा इस तरह मैंने कहा मौके से बता पाए तो मैं आ देना बाकी मौके का केस मेरे को ले लेना। तो मैं बात जो भी करूँगा आपके दिल में रहे कि सिर्फ फौजदारी के हवाले से ही बात करूँगा। तो हुंदल साहब ने कहा कि सर आप सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जो है वो बहुत लंबा हो जाएगा वी आर वेरी शॉर्ट ऑफ टाइम तो इट्स बेटर कि आप सिर्फ एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन के ऊपर करें। हकीकत में हमारे लिए मैं फीलिंग लिटिल बिट स्मार्ट क्योंकि जज साहब ने पीएचडी भी की हुई है तो ज़्यादा फ्रेश नॉलेज उनके पास है वी आर प्राउड ऑफ हिम। आपको मेरा ख्याल छोटी बहन पता नहीं होगा डॉक्टर साहब ने लॉ के अंदर पीएचडी भी की हुई है डॉक्टर साहब मैम राइट तो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस का तो टॉपिक नहीं है चले आज कुछ बताया गया उसके मुताबिक एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन पे आते हैं। फर्स्टली आई वांट टू एलाबोरेट यू कि देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ कन्फेशन। वन कन्फेशन इज वेरी कॉमन फॉर द यंग लॉयर्स एज वेल एज फॉर द अदर पीपल दैट्स अ जुडिशियल कन्फेशन व्हिच इज ऑलवेज which is being recorded under section 164 164 ka bayan kehte hain ki ye wo 164 ka bayan uska thodi si main baat kar deta hu kyunki topic wahi hai extra judicial confession ka 164 ka jo bayan hai 164 ka ye hamesha likha jata hai lekin it is a statement there is no compulsion and binding that if
the girls have left the home and she has embraced marriage with somebody. So when she will be produced before the court and she will appear before the judge staff, so then our statement will be recorded. Anybody, even जो 164 का बयान है वो अक्यूज का भी हो सकता है, 164 का बयान दैट वुड बी कंसीडर अ कन्फेशनल स्टेटमेंट एंड इट कैरीज द वेट, इट कैरीज द वेट। ये कन्फेशन एक ये है। अब हम आ जाते हैं एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन। ये आपका कानून शहादत का सेक्शन 37 जो है वो इसका अहाता करता है। पढ़ा पूरा मैं इस पर नहीं हूँ, लेकिन मैं ब्रिटिश हुआ कि जो आपको बता रहा हूँ मेरे को दोस्त बता रहा हूँ, क्योंकि अभी भी मैं कोर्ट से निकल के जो है ना जी पढ़ केसेस में निकल के आ रहा हूँ। मेरे मंत्री साहब मेरे जूनियर जूनियर भी आ गए हैं। तो 37 जो है कानून शहादत जो है वो इसमें माइनर स्पेलर्स को इसका अहाता करता है। एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन है क्या? वन थिंग कीप इट इन योर माइंड कि वेल The accused is not nominated in the FIR in the criminal cases. He is not nominated in the FIR in the criminal cases. There are a few cases वो आपको बाद में चल के बताएंगे, लेकिन आपको थोड़ा इसमें इस तक जगह पर रखते हैं कि if the accused is not nominated in the FIR, so police always collect the evidence which certainly based upon the 3-4 kind of evidences. Number one, that's a last seen evidence. If accused is not nominated in the FIR, this Honorable Supreme Court always says that the accused, after arrested, he should put for the identification period. फिर ये एक extra judicial confession जो है, ये एक chain उसकी जो है वो बनाई जाती है। 37 का जो मैं अर्ज कर रहा था, इसमें कन्फेशनल स्टेटमेंट जो है, नंबर वन आपके जहन में ये रहे कि एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन शुड बी वॉलंटियर, इट शुड ऑलवेज बी वॉलंटियर। नहीं, जमीन के हाथों मजबूर होके बंदा जाके ये कन्फेशन करे और ये कहे कि जी यस आई हैव कमिटेड दिस क्राइम, तो ये वो कहे तो इट वुड अर्न बिफोर द टू विटनेसेस एंड दोज विटनेसेस मस्ट बी पुट फॉर द एविडेंस बोथ दी, तक उनकी कोऑपरेशन हो सके। पुलिस वाला तो तीसरे नंबर पे आएगा, उनकी कोऑपरेशन जो है वो एक दूसरे के साथ हो सके। तो वो जो एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन, नंबर वन इट शुड बी वॉलंटियर, नंबर टू देयर शुड बी नो सॉर्ट ऑफ इंड्यूसमेंट, नंबर थ्री देयर शुड बी नो सॉर्ट ऑफ थ्रेट, नो सॉर्ट ऑफ थ्रेट। The fourth thing which is very important is, the fourth thing which is very, very important is, it should not be a retracted confession. And the confession should not be a joint confession. If it is a joint confession, जैसे पुलिस बात कर रही थी कि ये दो आदमी आए और उन्होंने आके अपना कन्फेशन किया, तो वो दैट इज टोटली इनएडमिसिबल इन द आईज ऑफ लॉ। कन्फेशन हैज टू बी वन बाय वन, जिसमें एक अक्यूज अपना करे, बट इट शुड बी वॉलंटियरली, हैज टू बी मेड बाय द अक्यूज सर्टेनली हु मेक कन्फेशन before the two witnesses कि I have committed this crime, but with my conscience, ज़मीर के आपको मजबूर होके I am making my confession। अब इसी के साथ एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों वो ये है कि जब वो कन्फेशन करता है तो आप जिस अगर देखेंगे तो 37 कानून शहादत को, if the confession should be thousands miles away from the inducement. What is an inducement? Inducement is targheeb. Yani main kehta hu ki bhai main aapko chhuda dunga, aap jurm ki baat kar rahe hain,
अगर वो गवाह आके ये कहता है, फौजदारी वकील हमेशा उसे पूछते हैं कि आपने फिर उसको कहा होगा तुम घबरा ना तो मैं तुम्हें छुड़वा देंगे, तो वो कहता है जी हाँ जी मैं मतलब है जो है जीवन बहुत का घबरा होगा, या हम क्वेश्चन करते हैं कि यार आप इस पोजिशन पे थे भी नहीं कि आप उनको छुड़वा सकते थे। मतलब कन्फेशन देखो ना, अगर मेरे पास अगर कोई बंदा आता है तो वो 37 सर, अगर कोई बंदा मेरे पास आता है तो सडनली उसको जो है वो मैं इस पोजीशन पे होना चाहिए कि मेरी कोई बात मान भी सके। तो अगर कोई बंदा बात ही नहीं मानता तो उसके पास व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट टू मेक कन्फेशन बिफोर दैट गाय हु डोंट हैव एनी इन्फ्लुएंस अपॉन द अदर पर्सन टू मेक कॉम्प्रोमाइज। सो इट शुड बी विदाउट इंड्यूसमेंट। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज इट शुड बी विदाउट सॉर्ट ऑफ थ्रेट। Somebody says that you will not make confession, I will kill you. That's a threat. If you say that you can't go anywhere or you are not making a confession, make a confession. If there is a threat, then that is totally inaddressable in the eyes of God. Or chautha maine arz kiya ki wo jo hai wo it should not be a joint confession. Joint confession ke baare mein thoda arz kar deta hu. मैं और मेरे छोटे भाई अगर हम इकट्ठा बोलना शुरू कर दें, इकट्ठे खड़े होकर भी बोलना शुरू कर दें, तो किसी की समझ में कुछ नहीं आएगा कि क्या बोला जा रहा है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, देयर इज अ प्लेथोरा ऑफ साइटेशन ऑन दिस पर्टिकुलर पॉइंट, देयर इज अ चेन ऑफ साइटेशन ऑन दिस पर्टिकुलर पॉइंट, बट रिमेंबर ऑलवेज रिमेंबर दैट एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन इज अ वीकेस्ट टाइप ऑफ एविडेंस। इट इज ऑलवेज कंसीडर a weakest type of evidence, although it is our evidence. There are many cases. We always say, sir, a single iota of evidence is not available and the record which correctly accused to the commission of the offense. So, wo jo confession hai, wo ye ho gaya. Retracted confession, Honorable Supreme Court ke bahut sare faisle is pe hain, ke was there any reason to make confession before the witnesses? What is the reason behind it that the Honorable Supreme Court, the Honorable High Court says that it is the weakest type of evidence? So Honorable Supreme Court in many cases has elaborated this thing, ke was there any reason to make confession? Jeb kutra, jeb pickpocketing karne ke baad apna manne ke liye kya nahi hota, कोई किसी को कुछ कर ले वो मानने के लिए तैयार नहीं होता, तो क्या रीजन क्या है कि जी वो बंदा आके कन्फेशन करे? इतना कन्फेशन वो करने वाला बंदा है, प्रोड्यूस दैट अक्यूज बिफोर द लॉरेंट मैजिस्ट्रेट साहब, और यू शुड आल्सो मेक कन्फेशन बिफोर द कोर्ट ऑफ एडिशन सेशन जज साहब और बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉरेंट मैजिस्ट्रेट साहब, क्योंकि सिविल केसेस होते हैं, एक ही जज साहब होते हैं, जब वो सिविल केसेस सुनते हैं सिविल, तो वो सिविल जज दीवानी केसेस में वही जज साहब ऑनरेबल जज साहब जब बैठे होते हैं फौजदारी सुनते हैं तो वो मैजिस्ट्रेट साहब, फिर ऐसे डिस्ट्रिक्ट जज साहब सिविल सुनते हैं तो डिस्ट्रिक्ट जज हो जाते हैं, वही सेम पर्सनैलिटी सेम पर्सन, जैसे अगर फौजदारी सुनते हैं तो वो सेशन जज हो जाते हैं। तो ये वो वजह है कि नॉर्मली इसको बनाया जाता है पुलिस में दिस काइंड ऑफ कन्फेशन, अदरवाइज हमारे इस सोसाइटी के अंदर कोई ऐसा बंदा मुझे नजर नहीं आता कि पहले तो ही कमिट्स अ क्राइम, हीनियस क्राइम व्हिच इज अ मर्डर एंड डायरेक्टली ही मेक कन्फेशन बिफोर द ट्रू विटनेसेस। और इसके अंदर चंद अथॉरिटी आपको मैं बताता हूँ जिस पे उन्होंने कहा जी कि व्हेन ही दैट अ पर्सन सिंगल पर्सन केम टू यू एंड ही मेड कन्फेशन वाज ही राउंडेड अप बाय यू and you produced him before the police. He was not rounded up. He was not arrested and taken into custody by the two witnesses and was not produced before the police, or the police was not called by those two witnesses who claim that the person has made confession. It means that sort of padding. Lastly, main isme arz kar deta hu, there is another confession. Isme aap सेक्शन देखिएगा 38 सर, 38 कन्फेशन जो है इस पे भी बात होता है। पुलिस वालों ने कई दफा अपने केसेस ब्रेक कराए हैं, एक दो केसेस तो सिर्फ इसी बात के ऊपर ही
मैंने बरी करवा दी है, काफी इंपॉर्टेंट केस है अल्लाह की मेहरबानी से मेरे। तो दिस इज़ अ कन्फेशन 38 जो है ये कन्फेशन है बिफोर द पुलिस। अ कन्फेशन बिफोर द पुलिस इज नॉट एडमिसिबल, इट इज टोटली वॉइड एवरी शो एंड टोटली डिसबिलीव। It has got no sanctity, it has got no veracity. Confession before the police is not admissible. Honor for us all. Welcome, sir. So, ye admissible nahi hai. Chautha confession hai. Wo confession hai 38 to 39. Dono confession jo hai, ye dono ka dono jo hai, wo police ke hai. Confession before the police is not admissible. Jahan par aap log dekhenge ye confession has been made before the police, it means उसको तो एडमिसिबिलिटी उसकी नहीं आई। चौथा है टू सम एक्सटेंट उसका कुछ पोर्शन जो है सेक्शन 40 है कलमे शहादत का उसको माना जाता है, वो है टू द एक्सटेंट ऑफ रिकवरी वगैरह, वो अगर होता है तो उसको जो है मतलब है माना जाता है कि जी वो मतलब वही पुरानी पुरानी वही FIR है वही कि जी मुल्ज़िम आगे आगे चल रहा था और पीछे पीछे में लेता हुआ फला कमरे में ले गया, संदूक जो है ना जी उसके नीचे डंडा पड़ा था या संदूक के अंदर पिस्टल पड़ा हुआ था वो उठा के दिया और हमने वहीं पर बैठ के रिपोर्ट की और सारा कुछ किया। दैट सिंपली रिकवरी इज सिंपली अ कोऑपरेटिव पीस ऑफ एविडेंस, उसकी कोऑपरेशन जो है किसी से होनी चाहिए, बट इट डज नॉट कैर दैट वे, डजंट मीन इट कैन गो। जैसे हमारी पुलिस ओपिनियन है इस तरह से अगर वो Anybody make a question, sir? I'm ready to answer. There's no question. Thank you very much. Sir, वो Supreme Court का license लेने के लिए गया तो क्योंकि High Court का license जो है हमें बिल्कुल मिल जाता है तो Supreme Court के license के लिए उसके requirements जो है वो ये हैं कि आपके जो है वो है वो जो है important cases किताबों में छपे हुए कम से कम minimum 10 होने चाहिए। आपकी लिस्ट ऑफ केसेस जो है वो सवालों से मैंने जो मुझे याद आ गया वहाँ गया तो वो आपके पंजाब बार काउंसिल से आपको हो तो हाई कोर्ट सिर्फ फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करती है, चीफ जस्टिस साहब जारी करते हैं, सीनियर एक जो सीनियर मोस्ट जज होते हैं वो बैठे होते हैं, सब मैं चीफ जस्टिस साहब को भी बैठे होते हैं। तो व्हेन आई अपीयर्ड फॉर द इंटरव्यू फॉर टेकिंग माय फिटनेस सर्टिफिकेट फॉर गेटिंग द लाइसेंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट तो मैंने देखा तो गुजरात चीफ जस्टिस मंजूर मलिक साहब बैठे हुए थे तो मैं जाके खड़ा हो गया तो वो ये भी ऑब्जर्व कर रहे थे कि बंदे को टिकट्स भी आते हैं कि नहीं आते, कई बंदे होते हैं जाते बैठ जाते हैं, जब मैं आया तो उधर ही बैठा हूँ तो थोड़ा उसके खिलाफ बात हो रही थी तो मैं जाकर खड़ा हो गया, उन्होंने मुझे देखा कहने लगे अभी सीट थी मैं बैठ गया, बैठा तो टेक लगा के नहीं बैठा बिल्कुल थोड़ा सा ऐसे करके बैठा हुआ था तो उन्होंने फाइल देखी दोनों ऑनरेबल जजेस के पास फाइल थी, बात तकरीबन 150 एडवोकेट्स खड़ा हुआ था तो मुझे मंजूर मलिक साहब ने देखा कह रहे बहावलपुर से, मैंने लॉर्डशिप रिमेंड इन बहावलपुर बेंच एंड आई हैव कंडक्टेड मेनी मर्डर रेफरेंसेस इन योर कोर्ट एंड इवन द वन केस एज रिपोर्टेड इन दिस मंथ पाकिस्तान क्रिमिनल लॉ जर्नल पेज लॉस ऑफ द मुझे देखा से तरीन साहब उन्होंने यस माई लॉर्ड उन्होंने साथ कहा उन्हें मेरा ही इज अ गुड एडवोकेट ही डायरेक्टेड मेनी केसेस इन माय कोर्ट तो लॉर्डशिप के साथ बैठे थे उन्होंने कहा कि माई लॉर्डर ब्रदर इज टॉकिंग माय अबाउट यू आई डोंट थिंक सो दैट देयर इज एनी नीड टू टेक योर इंटरव्यू नीड डोंट नीड टू टेक एनी क्वेश्चन तो मैंने जंप लगा खड़ा हो गया मैंने कहा इससे पहले कि वो क्वेश्चन पूछना शुरू करे बेहतर है थैंक यू वेरी मच।